हेलो दोस्तों, मैं वासिम रजान। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। साथ देख पा रहे हैं स्प्लेंडर प्रो है दोस्तों। इसमें प्रॉब्लम आ चुका है, गाड़ी पूरा तरह से साउंड कर रहा है। तो इसमें क्या क्या दिक्कत है वो सारे इस वीडियो में बताएंगे। गाड़ी पहले स्टार्ट करते हैं, प्रॉब्लम आपको दिखाते हैं। गाड़ी को स्टार्ट कर रहे हैं, यहाँ साउंड सुन पा रहे हैं, इस तरह सुना दे आपको। बहुत ज़्यादा साउंड कर रहा है, साउंड सुनने में आ रहा है दोस्तों। यहाँ पर गाड़ी बहुत करते हैं। तो इसमें प्रॉब्लम क्या है, इसमें इंजन ऑयल जरा भी नहीं है। और इंजन ऑयल, बिना इंजन ऑयल का चलाने के कारण जो है गाड़ी का सारा जो है टाइमिंग चेन वगैरह, रोलर वगैरह सारा कुछ कट चुका है। तो ये गाड़ी जो है मोबिल उठाता है, धुआं मारता है। यहाँ पर सारा कुछ हम लाइव बताएंगे, वीडियो में बने रहिए। वीडियो में नए हो वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और हमारा बेल आइकन ऑन कर लेना, ताकि हमारा वीडियो आप तक पहुँचते रहे। तो यहाँ पर इंजन ऑयल को हम सबसे पहले चेक करेंगे, क्योंकि मालूम पड़ चुका है इसमें इंजन ऑयल जरा भी नहीं है। आपको लाइव बताएंगे सारा कुछ। यहाँ पर ओपन कर लेते हैं इस तरह से। तो यहाँ पर दिखा दें, एक बार हम चेक करेंगे आपको पूरा तरह से। यहाँ पर देखेंगे इस तरह से। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं इस तरह से पूरा तरह से अंदर करके। यहाँ पर मोबिल जरा भी नहीं, इसको पूरा तरह से टाइट करेंगे, वो भी बताएंगे। क्योंकि इंजन का साउंड से पता चल जाता है दोस्तों, जब इंजन में मोबिल नहीं रहता है तो इस तरह का इशू हो जाता है। पूरा तरह से टाइट किए वापस इसको खोलेंगे यहाँ पर। तो काम करने के लिए प्रॉब्लम तक पहुँचना है आपको। तो यहाँ पर दिखा दें, बिल्कुल भी इसमें मोबिल का कोई अंश ही नहीं है, पूरा इंजन सूखा पड़ा है। तो दोस्तों सबसे इसका जो है प्रॉब्लम सबसे बड़ा क्या है, इसका जो है इंजन जो है रिंग पिस्टन बैठ चुका है, मोबिल उठा देता है। और कस्टमर बोल रहा था 15 दिन 20 दिन में 1 महीना में मोबिल सूख जाता है और धुआं इतना पता भी नहीं चलता उसको। तो इस तरह से इशू है इसके अंदर। तो इसका जो है पूरा हाफ इंजन ओपन करेंगे। तो साउंड का इशू जो है पूरा इधर ये साइड बता दें, उस साइड से आपको बताएंगे। तो साउंड इसीलिए कर रहा है, बिना इंजन मतलब बिना मोबिल का चलने के कारण इस तरह से प्रॉब्लम आ गया पूरा। और यहाँ पर सारा कुछ हम लाइव बताएंगे आपको। तो यहाँ पर हम इसको ओपन कर चुके हैं और यहाँ पर दिखा दे टाइमिंग चेन पूरा तरह से कटा हुआ है। तो इस तरह से आपको चेक करना है। यहाँ पर दिख पा रहा होगा एक जगह। तो दोस्तों ये सब जो है प्रॉब्लम नॉर्मल है, बिना मोबिल का चलने के कारण जो है सारा कुछ जो है लॉस हो जाता है हमारा। टाइमिंग चेन वगैरह, रोलर वगैरह, जितना भी है रोकर वगैरह सारा कुछ कटने का चांसेस बढ़ जाता है। तो इसका जो है पूरा तरह से हम ओपन करेंगे। अभी इसमें मोबिल डाल के अगर सर्विसिंग करके देंगे गाड़ी, तो हमारा मोबिल फिर 15 दिन 1 महीना में सूख जाएगा। तो प्रॉब्लम इसका सोल्व नहीं हो पाएगा। इसका पूरा तरह से ओपन करेंगे। ये हमारा हेड ब्लॉक, पिस्टन सारा कुछ और जितना प्रॉब्लम है सारा आपको बताएंगे। सारा ओपन कर लेते हैं, सारा कुछ हम ओपन कर चुके हैं। सारा डैमेज हम बताएंगे आपको। ये जो है ये भी गरारी कट चुका है, इसको भी चेंज करेंगे। टाइमिंग चेन वगैरह कट ही चुका है, सब कुछ लाइव बताएंगे यहाँ पर क्या क्या इसमें दिक्कत आया है। तो बिना मोबिल का चलाने दोस्तों गाड़ी में प्रॉब्लम हो जाता है, सारा कुछ डैमेज होने का पूरा चांस रहता है। यहाँ पर हेड को निकाल लेते हैं और आपको दिखाएँगे यहाँ पर। तो मेरे हिसाब से पहला टाइम ये ओपन हो रहा है लग रहा है। इसको ओपन कर लेते हैं प्रॉपर तरह से। तो यहाँ पर जो है हेड को कंप्लीट बाहर ले लेते हैं, सारा कुछ आपको लाइव बताएंगे। इसका बाहर उल कैसा है वो भी ओपन करके आपको बताएंगे। बालों को भी बाहर खींच लेंगे। तो इस तरह से इसको पैकिंग को निकाल लेते हैं। इस तरह से जो है बालों को भी बाहर कर लेंगे। तो यहाँ पर जो है इस बालों को भी ले लेते हैं इस तरह से बाहर। तो ये हमारा ब्लॉक है, देख पा रहे हैं पूरा तरह से स्क्रैच हो चुका है। तो और यहाँ पिस्टन का कंडीशन दिखा दे आपको, पूरा तरह से रेड पड़ गया है। तो ये लाल हो जाता है दोस्तों, इस तरह से ब्लैक पड़ जाता है तो समझ आप पूरा तरह से मोबिल ये उठा रहा है। तो ये हमारा देख पा रहे हैं पूरा तरह से रिंग बैठ चुका है। तो इसका जो है हेड को भी ओपन करते हैं, पिस्टन को भी निकाल लेते हैं, उसके बाद आपको बताते हैं और क्या प्रॉब्लम है। यहाँ पर जो है पिस्टन को भी निकाल चुके हैं। पिस्टन का कंडीशन आप देख पा रहे होंगे, पूरा तरह से मोबिल उठा रहा था। तो यहाँ पर दोस्तों पिस्टन रिंग डालने से पहले इस सब चीज़ को भी चेक करना है आपको। तो इस साइड पहले नॉर्मल है, ये चलेगा, ऊपर नीचे पहले नहीं। तो यहाँ पर जो है रिंग पिस्टन नया डालना पड़ेगा, बोर कराना पड़ेगा। ये दोनों भाल्व दिखा दे, ये भाल्व भी पूरा तरह से कट चुका है, देख पा रहे हैं पूरा तरह से धार हो चुका है। तो ये दोनों भाल्व भी नया लगेगा। और यहाँ पर जो है बिना मोबिल का चलने के कारण दोस्तों ये हमारा जो केम सापट है ये भी कट चुका है। यहाँ पर सारा कुछ लाइव दिखा है। यहाँ पर देख पा रहे हैं पूरा तरह से कट चुका है। तो ये जो है फिटिंग के दौरान आपको दिखाएंगे किस तरह से करना है इसको फिटिंग। तो दोस्तों ये जो है पूरा तरह से काम करेंगे इसमें, तो परफेक्ट तरह से हमारा मोबिल उठाना बंद हो जाएगा। तो ये सब काम जो है खैरात वाले के पास से हम करवा के ले लेते हैं। और जो भी पिस्टन वगैरह है सारा कुछ ले लेते हैं। आगे सारा काम हम करवा के ला चुके हैं दोस्तों। तो यहाँ पर सारा कुछ हम बताएंगे लाइव आपको। ये देख पा रहे हैं हमारा हेड है, दोनों भाल्व जो है नया डाला गया है इसमें। तो दोस्तों भाल्व जब भी लगाए तो इसका गेट को इस तरह से चेक करें साइड पहले है कि नहीं है, तो प्रॉपर तरह से काम करवाएं। क्योंकि गेट कटा रहेगा तो भाल्व का लाइफ नहीं रहता है। प्रॉपर है भाल्व भी हमारा साउंड करने लग रहा है।
तो ये हमारा हो चुका है। इसको बलों को भी बोर करवा चुके हैं, यहाँ पर प्रॉपर तरह से दिख पा रहा होगा। और ये पिस्टन है हमारा, पहला टाइम ओपन हुआ है तो 25 नंबर पिस्टन लग रहा है इसमें। तो दोस्तों ये सारा कुछ जो है फिट करेंगे। इसमें जो है हमारा हेड को फिटिंग कर लेते हैं, इसका रॉकर वगैरह, और इसमें रिंग को पहना लेते हैं, पिस्टन रिंग पहना लेते हैं और सारा कंप्लीट फिट करके आपको बताते हैं। तो दोस्तों आपको देखना रहेगा तो हमारा चैनल में आप जाके देख सकते हैं किस तरह से भाल्व को फिट करना है, किस तरह से रिंग को बैठाना है। तो दोस्तों इसको फटाफट फिट कर लेते हैं। यहाँ पर दिखा दें, ब्लॉक को हम असेंबल कर चुके हैं, ब्लॉक में पिस्टन को असेंबल कर चुके हैं और यहाँ पर दोनों रॉकर को भी लगा चुके हैं। तो दोस्तों बाहर ही आता है हमारा केम सापट का, तो आपको बताए थे कि फिटिंग के दौरान हम आपको बताएंगे। तो यहाँ पर ये केम सापट है, तो यहाँ पर कट चुका था, तो यहाँ पर देख पा रहे हैं जहाँ पर कटा हुआ है सरसपत्ता की मदद से बारीक सरसपत्ता लेना है आपको और इसको मिला लेना है इस तरह से, जैसे हम मिला दिए हैं इसको। तो यहाँ पर बता दें इस जगह पे ज़्यादा कटा हुआ था, यहाँ पर सामने दिखा दें आपको, इस जगह पे है ज़्यादा कटा हुआ था। तो यहाँ पर पूरा हम सरसपत्ता की मदद से मिला दिए हैं और ये परफेक्ट तरह से हमारा सेट हो जाएगा, आवाज़ साउंड नहीं जरा भी नहीं करेगा। तो सारा कुछ हमारा कंप्लीट फिट हो चुका है और इसको भी जो है प्रॉपर तरह से हम इसमें लगा लेते हैं हेड के अंदर और सारा फिटिंग करते हैं गाड़ी के अंदर। यहाँ पर जो है गाड़ी के ऊपर चढ़ाते हैं हेड वालों को। फिटिंग करने के बाद आगे का आपको बता दें। मुकम्मल तरह से हम इंजन को चढ़ा चुके हैं, मतलब हेड वालों को चढ़ा चुके हैं और जो है टाइमिंग चैन को नया वाला डाल चुके हैं, देख पा रहे होंगे। और नया चैन डालने के बाद दोस्तों यहाँ पर जैसा आपको जज करना है, क्योंकि ये जो कट वाला हिस्सा है अंदर उससे बाहर ही ये हमारा टेंशनर होना चाहिए। तो यहाँ पर दिखा दे, नया चैन लगाने के बाद इस लेवल में ये रहता है। ये परफेक्ट तरह हमारा लग चुका है। तो इसका सारा कुछ लगाते हैं दोस्तों, इसका मैग्नेट वगनेट कवर उभर टाइफिट वगैरह भी सारा कुछ सेट करते हैं और गाड़ी डायरेक्टली आपको स्टार्ट करके बताएंगे साउंड कैसा है नहीं। तो सारा फिट कर लेते हैं। फाइनली जो है टाइमिंग चेन वगैरह सारा कुछ लगा चुके हैं, इसका टाइफिट वगैरह भी एडजस्ट कर चुके हैं। तो यहाँ पर इंजन ऑयल भी डालेंगे प्रॉपर तरह से और उसके बाद गाड़ी को डायरेक्टली स्टार्ट करेंगे। यहाँ पर देख पा रहे हैं कैस्टोर एक्टिव है और कैस्टोर एक्टिव इसमें यूज किया जा रहा है। और मोबिल डालने के बाद जो है गाड़ी डायरेक्टली स्टार्ट करेंगे और आपको बताएंगे लाइव इसका साउंड कैसा है नहीं। तो यहाँ पर जो है मोबिल को डाल लेते हैं। तो इस तरह से जो है ऑयल को डाल दे रहे हैं। यहाँ पर डालने के बाद जो है परफेक्ट तरह से गाड़ी स्टार्ट करेंगे और सारा कुछ लाइव बताएंगे। और जो है मुकम्मल तरह सारा कुछ हमारा काम हो चुका है। फाइनली हम इसका गार्ड भी लगा चुके हैं। तो दोस्तों गाड़ी स्टार्ट करके बताएंगे कैसा साउंड है इसका, वो आपको सुनाएंगे। तो यहाँ पर गाड़ी को स्टार्ट करेंगे, आपको सारा कुछ लाइव बताएंगे। तो यहाँ पर जो है चाबी ऑन करेंगे और इस तरह से गाड़ी एक सेल्फ में स्टार्ट है। इसका साउंड आप सुन पा रहे होंगे, एकदम नया साउंड हो गया दोस्तों। जो स्प्लेंडर प्रो में साउंड होता है एकदम परफेक्ट हो गया। साउंड आप परफेक्ट तरह सुन ले, आप परफेक्ट साउंड हो गया है। यहाँ पर स्प्रे करेंगे परफेक्ट तरह से हमारा गाड़ी पिकअप भी देगा, कोई तरह का इशू नहीं। तो हमारा प्रॉब्लम सारा सोल्व हो गया। तो दोस्तों इस तरह से जो है टेक्निकल वीडियो हम डालते रहते हैं अपने चैनल में। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और हमारा बेल आइकन ऑन करो ताकि हमारा वीडियो आप तक पहुँचते रहे। तो आज तक की वीडियो यही करते हैं।